देखो आरआरबी, एनटीपीसी, यूजी और ग्रेजुएशन की टाइपिंग से रिलेटेड अब तक मैंने बहुत सारी चीजें बता चुका है आपको। और एक और डाउट है जो लोग पूछ रहे हैं कि इसमें रीटाइपिंग करना जरूरी है क्या। देखो अभी जो पैसेज आया था उसमें ऐसा था कि पैसेज बहुत बड़ा था, तो मतलब जो अभी सूचना जारी हुई उससे पता चला कि अगर पैसेज जिसने नहीं कंप्लीट किया है उसका भी जो है माना जाएगा। लेकिन अगर 1500 की स्ट्रोक आते हैं तो आप एक बार भी पैसेज अगर पूरा कर देंगे जिस जितनी एक्यूरेसी की डिमांड है तो आपका कॉपी चेक होगा। अगर आप एक बार नहीं कर पाए तो नहीं चेक होगा, ये चीज ध्यान दीजिएगा। अगर 1500 की स्ट्रोक यानी 300 शब्द आते हैं तो इसलिए अगर 300 शब्द 1500 की स्ट्रोक आप कर ले रहे हैं तो रीटाइपिंग के लिए स्पेस या इंटर दबा के आप रीटाइपिंग कर सकते हैं।